फिर उठ गया, सुतो सुतो खड़ खड़ करके। सुतो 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 खड़ खड़ करके। आओ जल्दी कस के आवाज करो ऐसे करो। देखो सुतो सुतो, हाँ ऐसे करो। बिस्कुट, अरे तेरी के बिस्कुट मिल गए। कैसे सूता है तो कर है ऐसे, कैसे कस के कैसे कर है, करके दिखाओ, सूत के दिखाओ, दिखाओ। हाँ सूत के खड़े वैसे दिखाओ करके, वैसे कैसे खराटा कैसे लेता है लोग सूत के। तो सूत ऐसी जगले जगले वैसे करके दिखाओ, ऐसे सूत के। हाँ कैसे, ऐसे, हाँ कैसे सूत के दिखाओ फिर से। हाँ केस होता है ऐसे, ऐसे खराटा लेके सही में। आ एगो तुम्हारे एगो फूफा हैं, वो तो गाड़ी चला देते हैं एकदम सुत के, टेम्पू की आवाज आता है। कैसे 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 ले आओ खो। कैसे खराटा कैसे लेबा कैसे ओ कैसे बुआ आउ कोई ऐसे सोता है, कोई ऐसे सोता है यार। हैं हाँ कैसे बिट्टू भाई, ए बिट्टू भाई, तनी बोल कस के बोलो, बिट्टू भाई आवो हो। इन्हें ताक के बुलाओ, उधर है बिट्टू भाई, कहो कस के बिट्टू भाई। गोड़ ऐसे करो, गोड़ ऐसे सुनाओ, ऐसे ऐसे कर। देख रहा हूँ हुआ का कैसे करबे कुर्सी तो कुर्सी उलट जाएगा, कुर्सी उलट जाएगा, बस हो जाएगा काम। ऐसे कैसे खराटा लिया जाता है पहले दिखाओ। कैसे आप फूफा कैसे लेते हैं खराटा। कैसे कराते ई फूफा के देखलाई नहीं। ओ हम कैसे खराटा लेते हैं, हम आए हम कैसे खराटा लेते हैं, बोलो। हे रामचरण खराटा। देखो टोपिया फेंकी थी, देखो तो, देखो टोपी फेंक दिया नीचे, टोपी काहे फेंक दिया नीचे।
खा है देखो। कौन के खाएबा बिस्कुट? काकी बाबा कौन काकी बाबा बिस्कुट खाएबा? बाबा कौची खा रहे हैं? हैं? खैनी है। सब जाना है। खैनी बनता है कैसे? खैनी कैसे बनता है? खैनी गंदा चीज है ना? कौची? हाँ, बाबा के बताओ कि गंदा है। बोलो ना, ऊपर नहीं। अभी गाड़ी में अभी सब बॉडी बन रहा है। आज भर के काम है, फिर आज जाएगा बन के, फिर शाम के आ जाएगा, फिर कल पेंटिंग डेंटिंग होगा। ठीक है तो बोलो हाय। हाय गाइज, हाय बोलो। हाय गाइस। हाँ ठीक है, हाय। ठीक है तो कल मिलते हैं, बोलो।